दोस्तों अभी भी आम बचे हुए हैं। ये देखो लाजवाब आम अभी भी है देहरादून उत्तराखंड में। आप देख सकते हैं कि कितना मशहूर आम चौसा आम है। इससे पहले हमने लिंगुड़ा आम खाए थे। ये देखो दोस्तों कितना अच्छा प्यारा, देखो ये देखो ये कहते हैं मैंगो। ये है तो कितना प्यारा आम है। और ज़रूर आम ख़त्म होने वाले हैं, लेकिन अभी भी कहीं कहीं आम बचे हुए हैं। खाइए दोस्तों, साल के आखिरी मौसम के आम।